अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है सारे खैर नाल होंगे। मैं जी मुहम्मद सलमान तो तुसीं देख रहे हो जी यूट्यूब चैनल चौधरी सलमान व्लॉग्स। करते हैं जी अज की वीडियो का आगाज़। तो अज ही गन्ना लोड होया 10 व्हीलर ट्रक ते ट्रक ना फस गया वा। तो इन्हों ने ना हुण दो वड्डियां गड्डियां मंगाइयां वा। एक जी 85 आ, दो भी 85 आ। तो हुण ना ये जोड़ लाण दे ते देखते हैं, तो अपने व्यूअर्स की परफॉर्मेंस चैक कराने। व्यूअर्स आ ना गन्ना लोड होया 10 व्हीलर गड्डी ते पिछे ना 285 ट्रैक्टर खड़े आ। इन्हां नाल भी जोड़ लाण दे क्योंकि ट्रक ना फस चुका। थले गप ज़्यादा सी। टायरों की कंडीशन तुहानूं दिखा दी है। टायर फुल फस चुके हैं अंदर। टायरों की कंडीशन देख लो, फुल खुब गए आ देखो।